दोस्तों, अगर आपको भी हाइकिंग का भूत चढ़ा हुआ है तो उसको उतारने के लिए सबसे बेहतरीन जगह सवात से आगे मट्टा और मट्टा से आगे जरोगो वाटरफॉल है। यहाँ पे आप जाएंगे तो आपके तमाम हाइकिंग के भूत उतर जाएंगे। लेकिन जरोगो मेडोज़ के साथ ये बहती नदी जो आप देख रहे हैं, इसकी कम से कम जो फॉल है वो 3 से 3.5 किलोमीटर्स है और ये एक बहुत दिलकश नज़ारा है।